फ्रांसीसी वजारत खारजा ने फ्रांस में पाकिस्तान के एलची को तलब किया है ताकि वह पाकिस्तान के सदर आरिफ अलवी के दावों के खिलाफ एहतजाज कर सके जनाब आरिफ अलवी ने कहा था कि फ्रांसीसी बिल जो परस्त इस्लाम पर सख्ती करने का दावा करता है लेकिन असल में मुसलमानों को बदनाम करता है पाकिस्तान इन मतदीद मुस्लिम ममालिक में से एक था जिसने पिछले साल अक्तूबर में सदर इमान मैक्रोन की तरफ से हजरत मोहम्मद की तस्वीर कशी करने वाले कार्टूनों को जाहिर करने के हक के दफा पर फ्रांसीसी मुखालिफ मुजाहरे देखे थे फ्रांसीसी वजारत खारजा ने पीर के रोज़ कहा कि उसने अलवी के बयान पर उनकी हैरत और नाराजगी की निशानदेही करने के लिए पाकिस्तान के एल जी से मुतालबा किया है क्योंकि उनके मुताबिक इस बिल में कोई इम्तियाजी अंसर नहीं है वजारत ने कहा यह बिल मजहब और जमीर की आज़ादी के बुनियादी उसूलों की रहनुमाई करता है मुख्तलफ मजाब के माबैन कोई फर्क नहीं करता है और इसी वजह से तमाम अकायद पर यकस तौर पर लागू होता है इसमें मजीद कहा गया कि पाकिस्तान को ये समझना चाहिए और हमारे बाहमी ताल्लुक के लिए तामीरी रवैया अपनाना चाहिए